हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बलगम वाली खांसी के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि घरेलू नुस्खे की मदद से बलगम वाली खांसी को कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, सर्दी के मौसम में गला खराब, खांसी, जुकाम और कफ की समस्या होना आम बात है। कफ के साथ साथ बुखार, थकावट, सिर दर्द और आँखों में थकान जैसी दिक्कतें भी झेलनी पड़ती हैं। इसलिए इसका इलाज करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन आप डॉक्टरी दवा के अलावा घरेलू नुस्खे अपनाकर भी इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। यहाँ हम आपको घर पर ही होममेड सिरप बनाना सिखाएंगे, जिससे कफ के साथ साथ आपके अन्य समस्याएं भी दूर हो जाएगी। अब देखेंगे बलगम वाली खांसी के लिए सिरप जो बनाएंगे उसके लिए कौन कौन सी सामग्री की आवश्यकता पड़ेगी। तो चलिए देखते हैं। इसमें सबसे पहले आपको 500 ml पानी, 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच शहद की आवश्यकता होगी। दोस्तों, अब हम लोग देखेंगे इसको बनाने के तरीकों। सबसे पहले एक बर्तन में पानी डालकर धीमी आंच पर पानी उबाल लें। फिर इसमें अजवाइन और हल्दी डालकर पकाएं। इसके बाद मिश्रण ठंडा होने पर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे पिएं। इससे छाती में जमा रक्त साफ हो जाता है और बलगम वाली खांसी भी बाहर निकल जाती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।